हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मैकेनिकल इंजीनियरिंग फोर्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग के सिलेबस के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, रेफ्रिजरेशन एवं एयर कंडीशनिंग में आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, कितने आपके प्रैक्टिकल्स हैं, इस सभी की जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मैं कोई वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो आइए देखते हैं फ्रेंड्स, आपको रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग में कौन कौन से चैप्टर पढ़ने पड़ेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो सिलेबस है पूरा यहाँ पर दिया गया है। इसकी नोट्स और पीडीएफ इसकी चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या आप सर्च कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल पे अमित टेक्निकल स्टडी 1.0 के नाम से, तो वहाँ पर जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर आपको पूरा डिटेल में कंटेंट दिया गया है कि आपको कौन कौन से चैप्टर में कितने टॉपिक्स पढ़ने हैं। इसकी भी मैं बात करूंगा। सबसे पहले जान लेते हैं कि आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। तो फ्रेंड्स आइए हम देखते हैं कि आपको कौन कौन से चैप्टर यहाँ पर पढ़ने हैं। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पहला चैप्टर पढ़ना पड़ेगा आपको एयर कंडीशनिंग एंड रेफ्रिजरेशन में फंडामेंटल्स ऑफ रेफ्रिजरेशन। जी हाँ फ्रेंड्स, रेफ्रिजरेशन के सिद्धांत आपका पहला चैप्टर होने वाला है। सेकंड चैप्टर आपका होगा वाइपर कंप्रेशन सिस्टम। थर्ड चैप्टर आपका होगा रेफ्रिजरेंट। फोर्थ चैप्टर आपका होगा एयर रेफ्रिजरेशन। फिफ्थ चैप्टर फ्रेंड्स आपका होगा वाइपर अब्जॉर्प्शन सिस्टम, वाष्प अवशोषण निकाय। छठा चैप्टर आपको पढ़ने को मिलेगा रेफ्रिजरेशन उपकरण, रेफ्रिजरेशन जिसको हम इक्विपमेंट्स के नाम से जानते हैं। सातवां जो चैप्टर आपको पढ़ने को मिलेगा फ्रेंड्स उसका नाम है साइकोमेट्री। आठवां चैप्टर आपको जो पढ़ने को मिल जाता है यहाँ पर उसका नाम है अनुप्रयुक्त साइकोमेट्री एवं ऊष्मा का निर्धारण, अप्लाइड साइकोमेट्री एंड हीट लोड एस्टिमेशन। तो ये हो गया आपका आठवां चैप्टर। नौवां चैप्टर जो आपको पढ़ने को मिलेगा वो है रेफ्रिजरेशन एवं एयर कंडीशनिंग के नवीन विकास। तो इसको आपको पढ़ना पड़ेगा लेटेस्ट डेवलपमेंट एंड इन रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग। तो टोटल आपको 9 चैप्टर पढ़ने हैं। तो आइए फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि आपको किस चैप्टर में कितने टॉपिक पढ़ने हैं। ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स, आपकी बुक तो सारे मतलब आपकी छपी होती है, लेकिन उसमें कुछ ही कंटेंट और कुछ ही टॉपिक्स आपके पढ़ने होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आपका पहला जो चैप्टर है यहाँ पर फंडामेंटल्स ऑफ रेफ्रिजरेशन। तो फ्रेंड्स आपको इसमें केवल इतने ही टोटल टॉपिक्स पढ़ने हैं, ना कि आपका पूरा बुक पढ़नी है। तो देखते हैं कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है। तो पहला आपको टॉपिक पढ़ना पड़ेगा पहले चैप्टर में इंट्रोडक्शन ऑफ रेफ्रिजरेशन, इंट्रोडक्शन टू रेफ्रिजरेशन, एयर कंडीशनिंग, नेसेसिटी ऑफ रेफ्रिजरेशन, मीनिंग ऑफ रेफ्रिजरेशन, इफेक्ट, यूनिट्स ऑफ रेफ्रिजरेशन, सीओपी मतलब कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, difference between COP and efficiency, method of refrigeration, reverse Carnot cycle and its representation, and on PV and TS diagram आपको पढ़ना है। मेजर एप्लीकेशंस, एरिया ऑफ रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग पढ़नी है। टोटल आपको इतने ही टॉपिक्स पढ़ने हैं पहले चैप्टर में। दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो फ्रेंड्स चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें। और इसकी नोट्स आपको चाहिए, आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैं इसकी जो है पीडीएफ अवेलेबल करा दूंगा। फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा बाय बाय।